भाइयों, खेत जोतने में डिस्क हैरो एंड टाइन हैरो दोनों काम आते हैं, पर आप क्या जानते हैं इनमें क्या फर्क है? डिस्क हैरो में गोल डिस्क लगी होती है जो मिट्टी को काट कर पलट देती है। इससे जमीन ढीली हो जाती है और जड़ें भी अच्छे से निकल जाती हैं। ये ज्यादा काम तब आती है जब खेत में घास या सख्त मिट्टी हो। टाइन हैरो में सीधी नुकीली रॉड होती है जो सिर्फ मिट्टी को हल्का झाड़ती है और बराबर करती है। ये बीज बोने से पहले मिट्टी को स्मूथ बनाने में बढ़िया काम आती है। तो भाइयों, अगर खेत सख्त है तो डिस्क हैरो लगाइए और अगर मिट्टी बस तैयार करनी है तो टाइन हैरो सही रहेगा। ऐसी ही खेती की समझदार जानकारी के लिए जुड़े रहिए अनाज वाला के साथ।